अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, कैसे हैं आप? ठीक हैं, उम्मीद है खैरियत से होंगे। आज फिर हमने अपने तोते दोबारा से आज़ाद किए हैं और ये आप देख सकते हैं हमारा छोटा सा बच्चा राक्षस बहुत भूखा है और ये भी अटैक करेगा जाकर कहाँ पर, इस सेब पर जाकर इसने अटैक करना है। अभी हम इसको करते हैं चूँकि ये हैंड टेम है और ये बाकी बर्ड्स भी आप देख सकते हैं कि इधर बैठे हुए हैं और ये मिठू भी बैठा हुआ है। मिठू, मिठू, मिठू देख रहा है हमारी तरफ। अभी हम इनको आज़ाद करते हैं। इसके अलावा आप देख सकते हैं ये हमारा कॉकटेल्स का भी सेटअप है साथ, और हमने बड़े ही प्यारे कॉकटेल में रखे हुए हैं। ये देखें, ये कितना शरारती कॉकटेल यहाँ बैठा हुआ है और ये बोलता भी है, 18 वर्ड बोलता है। ठीक है, ये आप देख सकते हैं। इसके अलावा ये हमने डायमंड डव रखी हुई है। इस वक्त ये अंडे पे बैठी हुई है, अंडे दिए हुए हैं माशाल्लाह। और ये दो शहजादे बैठे हुए हैं और ये मिट्टी हम पे हमला कर रही है कि मुझे खाने क्यों नहीं देते हैं। मिट्टी खाने पर टूट चुकी है। वैसे तो मैं ये इनकी फीड ज़्यादा रखता हूँ, लेकिन आज इनकी फीड इकट्ठी रखी इधर रखी हुई थी ताकि हम वीडियो भी बना सकें इसकी। द वीडियो इज़ जस्ट फॉर एंटरटेनमेंट पर्पस एंड आप देख सकते हैं मिट मियाँ मिट्टू, मियाँ मिट्टू। इस वक्त ये भूखी है और ये माशाल्लाह बहुत अच्छी हैंड टेम बर्ड है। परिंदे को जब भी हैंड टेम किया जाता है तो उसको बड़े ही प्यार से हैंड टेम करना पड़ता है। ये बहुत ज़्यादा हैंड टेम है। मियाँ मिट्टू, मियाँ मिट्टू, मियाँ मिट्टू, मियाँ मिट्टू, मियाँ मिट्टू, मियाँ मिट्टू। बर्ड को हैंड टेम करना बहुत ही ज़रूरी होता है। जब भी आप कोई भी इस तरह का, आप चाहे कबूतर आपने रखा हुआ है या आपने कोई पैरट रखा हुआ है या कोई बजरी तोता रखा हुआ है या कॉकटेल्स रखे हुए हैं, जैसे ये कॉकटेल्स बैठे हुए हैं। ये देखें, ये अभी लड़ रहा है कि मुझे क्यों देख रहे हैं। ये खाना खाता है और ये इसकी ख्वाहिश होती है कि मुझे कोई ना देखे खाना खाते हुए। मैंने आपको कहा था। अभी ये देखें मियाँ मिट्टू, ये बहुत ही शरारत है। ये हमारे पास मादी है बेसिकली। ये देख रहे हैं राक्षस किस तरह जैसे दुश्मन पे टूटते हैं। इसके मुताबिक ये इंडिया पाकिस्तान की जंग है इस सेब को जीतना। ये देख सकते हैं आप कि ये किस तरह से सेब पे टूटा हुआ है। असल में ये खुराक ज्यादा खाता है। मिठू, मिठू, ठीक ही आ रही है। मिठू, ये हमारा बड़ा प्यारा तोता है। इसको लोग बाबा कहते हैं वैसे तो, लेकिन ये बहुत ही प्यारा है। बहरहाल हम आपको राक्षस से मुलाकात करवाना चाह रहे थे आपकी। इस वक्त राक्षस टूटा हुआ है खाने पे और इस वक्त इसको किसी चीज़ की होश नहीं है। खैर आप भी देखें, एंजॉय करें। लेकिन ये कॉकटेल बड़े सुकून से बैठे हैं क्योंकि ये दाना पानी खा के बैठे हुए हैं और ये सारे कॉकटेल्स हैंड टेम हैं। इंशाल्लाह अगली वीडियो में हम आपको दिखाएंगे कि ये किस तरह से ये बड़े प्लेफुल और फनी कॉकटेल्स हैं। ये आप देख सकते हैं। मानो बैठी है बायत जी, हमारी मानो भी आ चुकी है। अक्सर लड़कियों की फेसबुक की आईडी होती है इट्स मानो, तो आए आपको मानो से भी मुलाकात कराते हैं आपकी। मानो, ये हमारी मानो है। मानो हाय करो व्यूवर्स को। लेकिन हम इसको अंदर नहीं आने देते हैं क्योंकि जब ये तोतों के साथ खेलती है फिर ये
मिठू मिठू माशाल्लाह से बहुत ही प्यारा बच्चा है। आप देख सकते हैं और बहुत ज़्यादा, हद से ज़्यादा शरारती है। खुराक का तो दुश्मन है, खुराक इसके सामने इंडिया है। मिठू मिठू